ये अंडा कहाँ से आके गिर गया मेरी थाली में? मम्मी मम्मी देखो आसमान से खाना गिर रहा है। अरे ऐसा थोड़ी होता है बेटा, चुपचाप खाना खाओ अपना। आई माँ ये क्या गिरा ऊपर से? मम्मी देखो ये तो रोटी है, आसमान से खाना गिर रहा है, मैं सच बोल रही थी। मम्मी मेरे पास ना एक आइडिया है, मैं ना एक बड़ा सा बर्तन लेके आती हूँ और उसमें हम सारा खाना जमा करेंगे, फिर हम अपना होटल खोलेंगे, फिर बहुत सारा पैसा कमाएंगे। 40 आपका 60 मेरा। अच्छा दूं तुझे 60 अभी। चलो मम्मी फटाफट लपेट लो सारा खाना, फटाफट जल्दी जल्दी। अरे बेटा ये झाड़ी से किसकी आवाज आ रही है? देखो तो क्या है वहाँ? जा ये तो तुम्हारे पापा है। अरे तुम्हें तो मैंने नौकरी पे भेजा था, तुम झाड़ियों में क्या कर रहे हो? ये देखो मैं तो तुम्हारे लिए टॉफी का पेड़ लाया हूँ। अरे पापा इतने पैसे कहाँ से लाए आप? बेटा आज मैंने पौवाई के सारे पैसे बचा लिए और मैं तुम्हारे लिए टॉफी का पेड़ लाया हूँ। अरे थैंक यू पापा, आप तो बहुत अच्छे हो। चलो अब मिलके सेलिब्रेट करते हैं।